गार्डन का कर्मचारी हूँ सर। ये गार्डन घूमने के लायक बहुत खूबसूरत है, लेकिन नहाने योग्य नहीं है क्योंकि यहाँ का पानी जो है केमिकल वाला है ना। और गहराई इतनी ज़्यादा है कि इसको उस उद्देश्य से बनाया नहीं गया था कि कोई नहाए इसमें। इसको सिर्फ एक पर्यटक के नाम से बनाया गया था ताकि पब्लिक यहाँ पर घूमे फिरे। अब क्या है, पानी केमिकल वाला है जिससे तबीयत खराब हो सकता है, बाल खराब होने का चांस है। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस तालाब में ना नहाएं।